उसको दूसरे हाथ से लेके आपके नाक में लाइक ऐसे उसको इंटेक करना है, मतलब वो नाक मुझे में इधर जाना तक इसकी चाहिए। स्मेल। वैसे नाक में जाना, नाक में दूसरे नाक में भी। फीडिंग पाउडर है। आप ठीक से इंटेक तो करो। अब पूरा तो पूरा आपको इसलिए तो दे रखा है, बाकी का मैं अपने मुंह पे थोड़ी लगाऊंगा। हाँ देखो, उनको प्रैक्टिस है लगता है। आप लेके बताओ एक बार। A few moments later. चालू हो गया guys, मशीन चालू हो गई। तो आप ये चैलेंज हार चुके हो। मुझे अपने घर जाना है। मुझे घर जाना है। ब्लेस यू ब्लेस यू। ये चीटिंग है। ये चीटिंग है। कुछ भी चीटिंग कैसे किया?